हो, ये देखो यहाँ पर कितना सारा खिलौना है, ये देखो वाह। ओके ये देखो, ये तो गौ माता है हमारा। ओके हम लोग देखते हैं उसके बाद ये देखो ट्रेन, ये देखो कार, ओहो बीच में देखो ढोल बजा रहा है। ओके तो ओके हम लोग इस ट्रेन के ऊपर ले जाएंगे सबसे पहले इस मंकी को। चलो चलो ये तो बैठ गया। उसके बाद हम लोग किसको बैठा है आ, ओके इस हाथी को बैठाते हैं। चलो हाथी आएगा क्या तू? नहीं हाथी नहीं बैठ पा रहा। चलो चलो हाथी आ जाएगा। ओके हाथी भी बैठ गया। वाह नाइस, बहुत अच्छा हाथी है। कैंगारू भी बैठ गया ऊपर। ओके कैंगारू नहीं, ये तो गिर गया मंकी। वो मंकी को उठाना होगा, रुक जाओ उठाते हैं। ओके चलो कैंगारू भी बैठ गया, मंकी को भी उठाते हैं, रुक जाओ। ओके मंकी भी बैठ गया। ये देखो तीनों बैठ गए एक ट्रेन के ऊपर। इन लोग क्या गिर जाएगा गाइस? आप लोग बताओ बच्चों। हम लोग इनको ले जाएंगे बहुत आराम से। चलो चलो चलो, और आप लोग चैनल को जल्दी जल्दी सब्सक्राइब कर दो, जल्दी जल्दी। चलो चलो और ध्यान से चलो। ओके चलो, तो ये लोग तो चले अपने घर चले। ओके हाँ नहीं, ओ भाई ये तो कार में टक्कर लग गई। रुक जाओ कार, तुम हट जाओ, पीछे हट जाओ। ट्रेन के रास्ते में नहीं आना है किसी को। चलो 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 ट्रेन। ओके सब लोग चले जा रहे हैं। बाय बाय सब लोग को, बाय बाय।